अस्सलाम वालेकुम। आज का जो स्टडी ऑफ टॉपिक है हमारा बेसिकली हार्ट साउंड्स है कि हमारे दिल से आवाज़ किस तरह की आती है। अक्सर आप लोगों से पूछते होंगे कि भाई दिल की आवाज़ किस तरह की होती है, यानी कि धड़कन किस तरह की होती है, तो जवाब यही देते होंगे कि भाई दिल धक धक करते हैं। बेसिकली दिल का जो आवाज़ है ना वो लब डब होता है। लब डब, इसको हम स्टडी करेंगे। बेसिकली हार्ट के 4 तरह के साउंड्स होते हैं, जिसमें से 2 सबसे इंपॉर्टेंट साउंड है लब और डब। अब स्टूडेंट्स ये याद रखिएगा कि एक साउंड है लब, लब को हम S1 साउंड भी कहते हैं, और जो दूसरा साउंड है हार्ट का वो है डब, डब साउंड को हम S2 साउंड भी कहते हैं। इसके अलावा भी 2 साउंड्स हैं, मैं आपको आगे चलकर बता रहा हूँ। सबसे पहले देखें, हम हार्ट को ऑलरेडी पढ़े हैं, हम जानते हैं कि भाई अगर हम इस राइट साइड लेफ्ट साइड वाले की बात करें तो यहाँ पर बाइकस्पिड वॉल्व होते हैं, और अगर हम राइट साइड की बात करें तो यहाँ पर क्या मौजूद होता है, ट्राइकस्पिड वॉल्व। अगर हम अपने हार्ट के नीचे वाले चैम्बर्स की बात करते हैं, इस वाले चैम्बर को हम कहते हैं लेफ्ट वेंट्रिकल, और हार्ट के इस वाले चैम्बर को हम कहते हैं राइट वेंट्रिकल। अगर हम दोनों वेंट्रिकल की बात करते हैं, जब ब्लड वेंट्रिकल के अंदर आता है फिर वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है, यानी कि प्रेस होता है ताकि ब्लड हार्ट से बाहर जा सके। अच्छा, अब वेंट्रिकल काम कर रहा है। अब ये याद रखिएगा, जब वेंट्रिकल काम करता है यानी कि कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, इसको हम कहते हैं वेंट्रीक्यूलर सिस्टोल। यानी कि जिस वक्त हमारे हार्ट का वेंट्रिकल क्या कर रहा है, काम कर रहा है। बेसिकली जैसे ये कॉन्ट्रैक्ट करता है तो आपको पता है कि ब्लड हार्ट से बाहर भी निकलता है, और कुछ ब्लड रिटर्न जाने की भी कोशिश कर रही होती है वापस ऊपर की तरफ। लेकिन आप जानते हैं कि यहाँ पर बाइकस्पिड वॉल्व है और यहाँ पर ट्राइकस्पिड वॉल्व है, ये दोनों वॉल्व तेजी से बंद हो जाते हैं ताकि ब्लड को वापस ऊपर की तरफ नहीं जाने दें, बल्कि ब्लड यहाँ से हार्ट से बाहर निकल जाए। तो बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व फौरन से बंद हो रहा है ताकि ब्लड को वापस नहीं जाने दें। इसके बंद होने की वजह से साउंड आता है लब, जिसको हम S1 साउंड भी कहते हैं। यानी कि S1 साउंड कब प्रोड्यूस होता है, याद रखिएगा, जब हमारे हार्ट का वेंट्रिकल काम कर रहा होता है, कॉन्ट्रैक्ट कर रहा होता है, जिसको हम कहते हैं वेंट्रिक्यूलर सिस्टोल। तो उसकी वजह से बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व बंद हो जाते हैं ताकि ब्लड को रिटर्न जाने ना दें। तो उसकी वजह से साउंड डिटेक्ट होता है, दैट इज लब, जिसको हम S1 साउंड भी कहते हैं। अब स्टूडेंट्स ये भी याद रखिएगा कि इस साउंड की जो ड्यूरेशन होती है वो 0.14 सेकेंड तक होती है। यानी कि जो लब साउंड प्रोड्यूस करता है हार्ट, इसकी ड्यूरेशन ऑलमोस्ट 0.14 सेकेंड होती है। अब जैसे ही वेंट्रिकल अपना काम कर लिया, अब ये रिलैक्स होने लगता है। अब आप जानते हैं कि इस रास्ते के थ्रू ब्लड कहां निकल रहा है, बाहर। जैसे ही वेंट्रिकल रिलैक्स होने लगता है तो ब्लड कुछ ऊपर से वापस नीचे आने की कोशिश करते हैं। अब यहां पर देख सकते हैं कि आप लेफ्ट वेंट्रिकल से जो ब्लड है वो बॉडी में जा रहा है, और राइट वेंट्रिकल से जो ब्लड है वो लंग्स में जा रहा है। अच्छा, ये जो रास्ता है जिसको हम एओर्टिक वॉल्व भी कहते हैं और पल्मोनरी वॉल्व कहते हैं, इसमें सेमील्यूनर वॉल्व्स मौजूद होते हैं। इनका काम क्या है कि जो ब्लड ऊपर चला गया अगर वापस नीचे आ रहा होता है तो फौरन से बंद होता है। तो इट मींस जब हमारे हार्ट का वेंट्रिकल रिलैक्स कर रहा होता है, यानी कि इसको हम क्या कहेंगे, वेंट्रिक्यूलर डायस्टोल। जैसे ही वेंट्रिकल रिलैक्स कर रहा होता है तो जो ब्लड ऊपर गया हुआ होता है वो वापस नीचे आने की कोशिश करता है, तो फौरन से सेमील्यूनर वॉल्व बंद होता है, तो साउंड क्रिएट होता है, दैट इज डब, जिसको हम S2 साउंड भी कहते हैं। और इसकी ड्यूरेशन ऑलमोस्ट 0.11 सेकेंड के बराबर होती है। तो यहां तक तो आपको S1 और S2 यानी कि लब और डब के बारे में पता चल गया होगा कि हमारे हार्ट का जो साउंड होता है वो बेसिकली लब डब होता है, धग धग नहीं होता। लब को हम S1 कहते हैं और डब को हम S2 साउंड कहते हैं रिस्पेक्टिवली, ये याद रखिएगा। तो ये ऑलमोस्ट आपको समझ में आ गया कि भाई लब कब प्रोड्यूस होता है, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है। जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट करता है तो ब्लड वापस जाने की कोशिश करता है, तो बाइकस्पिड वॉल्व और ट्राइकस्पिड वॉल्व बंद हो जाता है, तो साउंड आता है लब। जब वेंट्रिकल रिलैक्स कर रहा होता है तो ब्लड जो ऊपर बाहर निकल रहा था वापस नीचे आने की कोशिश करता है,
तो सेमिल्यूनर वॉल्व, यानी कि ये वाले और ये वाले, इन दोनों वॉल्व को हम सेमिल्यूनर वॉल्व कहते हैं, ये बंद होते हैं तो साउंड प्रोड्यूस होता है डब, जिसको हम S2 साउंड कहते हैं। ड्यूरेशन याद रखिएगा कि लब जो साउंड है 0.14 सेकंड के लिए होती है, और डब जो साउंड है इसको हम 0.11 सेकंड की ड्यूरेशन कैलकुलेट करते हैं। अच्छा, अब ये जो दोनों साउंड है लब और डब, इसको हम क्लासिकल साउंड ऑफ द हार्ट भी कहते हैं। यानी कि ये वो साउंड है जिसको हम स्टेथोस्कोप के जरिए, जैसे कि आप देख सकते हैं ये स्टेथोस्कोप, अब अक्सर डॉक्टर के पास जाते होंगे डायग्नोसिस के लिए, किसी भी बीमारी के लिए, तो स्टेथोस्कोप लगाकर चेक कर रहा होता है। तो ये जो हमारे हार्ट का साउंड है ना, S1 और S2 साउंड, इस साउंड को स्टेथोस्कोप के जरिए हम क्या कर सकते हैं, डिटेक्ट कर सकते हैं। अब हम चलते हैं आगे की तरफ कि S3 और S4 साउंड क्या होता है। स्टूडेंट्स याद रखिएगा, दो मेन साउंड्स थे हार्ट के जिसको हमने पढ़ लिया S1 और S2, दो साउंड हार्ट के और होते हैं, टोटल 4 साउंड होते हैं हार्ट के। एक को हम S3 साउंड कहते हैं और एक को हम S4 साउंड भी कहते हैं, तो इसको भी आपको याद रखना है। S3 साउंड कब प्रोड्यूस होता है स्टूडेंट्स, याद रखिएगा जब ब्लड, ये आप जानते हैं कि ये वाला जो हिस्सा है हार्ट का ये कहलाता है एट्रियम, एट्रियम से ब्लड आता है पहले नीचे, और उसी तरीके से यहाँ पर भी इस एट्रियम से भी ब्लड कहाँ पर आ रहा होगा, नीचे, यानी कि वेंट्रिकल में। तो जैसे ही एट्रियम से ब्लड नीचे आ रहा होता है, यानी कि ब्लड फिल हो रहा होता है कहाँ पर, वेंट्रिकल में। तो जैसे ही ब्लड आ रहा होता है, ब्लड फिल हो रहा होता है, तो ब्लड के फिलिंग के साउंड को हम कहते हैं S3 साउंड, याद रखिएगा। अब ब्लड जैसे जैसे नीचे आ रहा होता है तो वेंट्रिकल फिल हो रहा होता है, तो एक वक्त ऐसा ऐसा आता है कि इतना ब्लड आ जाता है कि वेंट्रिकल पूरा फिल हो जाता है। जैसे ही वेंट्रिकल पूरा फिल होता है ना, तो फिल होने की वजह से आवाज आता है, दैट इज S4 साउंड। यानी कि आप कह सकते हैं आफ्टर कंप्लीट फिलिंग ऑफ वेंट्रिकल। S4 साउंड भी आपको क्लियर हो गया कि S3 साउंड कब प्रोड्यूस होता है, जब ब्लड एट्रियम से कहाँ फिल हो रहा होता है, वेंट्रिकल। ब्लड की फिलिंग के साउंड को हम क्या कहते हैं, S3 साउंड। अच्छा, ब्लड नीचे मुसलसल आ रहा है तो वेंट्रिकल एक वक्त ऐसा आएगा कि पूरा भर जाएगा, जैसे ही भरता है तो साउंड आता है S4। तो ये टोटल 4 साउंड्स थे हार्ट के, S1, S2, S3 एंड S4। लेकिन दो मेजर साउंड है, S1 और S2, जिसको हम इनिशियली पढ़ लिए, उसे ही हम कहते हैं क्लासिकल साउंड ऑफ दी हार्ट, जिसको स्टेथोस्कोप के जरिए आप डिटेक्ट कर लेते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको पूरा ये टॉपिक समझ में आया होगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक भी कर दें और शेयर भी कर दें, ताकि आने वाली वीडियोस आपको प्रॉपर मिलती है। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।